हरि ओम श्री परमात्मने नमः। कुछ प्लेयर बैठे हैं, उनमें से एक प्लेयर बोल रहा है, पहले हम किसी गाने को सुनने की हमारे दिल से आवाज़ आती है कि इस गाने को सुनिए, उसके बाद हम उस गाने को गूगल pagalfree.com से डाउनलोड करते हैं और उस गाने को हम गूगल ड्राइव में सेव कर लेते हैं। गूगल ड्राइव में सेव करने के बाद हम फिर जब भी हमारा दिल मांगता है उस गाने को सुनने के लिए, हम वहाँ से उसको सेव कर लेते हैं। 15 GB का डाटा गूगल ड्राइव आपको फ्री में सुविधा देता है। आजकल देश बड़ा है तो सुविधाएं भी बड़ी हैं। परमात्मा ने जो ड्यूटी लगाई है वो तो इंसान को परफॉर्म करनी ही पड़ती है। तो इंसान को रिफ़्रेश होने के लिए लाइफ इज़ ए सॉन्ग, सिंग इट वाला फार्मूला एक ऑप्शन देता है। तो संगीत जो सुविधाएं दी हैं, जब हम दुनिया का मैच खेल रहे हैं तो क्यों ना सुविधाओं का भी आनंद लिया जाए। अगर हमारा दिल डैश है तो एक प्लेयर ऐसे बोल रहा है।